الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب اليم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ قابل احترام بھائیو بزرگو آپ کے سامنے اللہ رب العالمین کی سچی کتاب لا ریب کتاب قرآن مجید میں سے سورہ بقرہ کی چند آیتیں تلاوت کی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اس حکمت بری کتاب کے اندر تمام باتیں کھول کھول کے بیان کر دیں تاکہ کل بروز محشر آدمی اللہ کی بارگاہ کے اندر کوئی بھی معذرت پیش کر نہ سکے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پاس پیغام نہیں آیا تھا، اللہ تعالیٰ میرے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت اپنے ذمے لی اور ایسے لی کہ اب اس کتاب کے اندر کوئی ذرہ برابر بھی کمی اور بیشی نہیں کر سکتا۔ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اللہ تعالیٰ نے اتارا، صحابہ نے اس کو لکھا، اور وہ آج کتنا سو سال سے کتاب محفوظ ہے اور پڑھی جاتی ہے، لیکن عمل 1% بھی نہیں ہوتا، 1% اس کتاب کے اوپر عمل نہیں ہوتا، اور اس کو سوچتے نہیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری طرف کیوں نازل کی ہے۔ رمضانوں میں یا کوئی پریشانی انسان کو لاحق ہو جائے، اس وقت نمازوں سے بہت زیادہ وابستگی اختیار ہو جاتی ہے، قرآن کھول کھول کے انسان پڑھنا شروع کر دیتا ہے، اور بڑی وقت کے ساتھ دقت کے ساتھ بھلے اس کو پریشانی ہو لیکن اس کے لیے وقت نکالتا ہے۔ جب کوئی بیمار ہو، آپ جنا اسپتال میں مسجد ہے، وہاں لوگ نمازوں میں رو رہے ہوتے ہیں، کوئی قرآن پاک پڑھ رہا ہے اس وقت رو رہا ہے، اسی طرح کارڈیو کی مسجد ہے وہاں بھی یہی حالت ہوتی ہے لوگوں کی۔ یعنی جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی تکلیف کے اندر پکڑ لیتا ہے یا انسان کے اوپر کوئی تکلیف آتی ہے، اسی وقت آنسو نکلتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اسی وقت اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ اپنے سامنے پا کر اپنے آپ کو انسان پیش کرتا، اللہ تعالیٰ اس پریشانی سے نکال دے، بس میرے مالک اب یہی کرنا ہے، نمازیں پڑھنی ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے۔ لیکن جیسے ہی اللہ تعالیٰ بیماری دور کر دیتا ہے، وہ پریشانی دور کر دیتا ہے، پھر اس کے بعد انسان وہی اپنا طرز عمل اختیار کرتا ہے، وہی طرز عمل اختیار کرتا ہے۔ کسی سے پوچھو کیا پڑھا، قرآن پڑھا، اس کے اندر کیا پڑھا، قرآن پڑھا۔ بھائی قرآن میں کیا پڑھا، اللہ کی آیتیں پڑھی، اللہ کی آیتوں میں کیا پڑھا، یہ مولوی صاحب نے پڑھنے سے منع کیا کہ مسائل ہمارے لیے ہیں، تم خالی قرآن پڑھو اور اس کا ایک لفظ پڑھنے میں جو ہے وہ 10 نے کیے، بس قرآن پڑھو، اس کو یہ نہیں دیکھو کہ اس کا اردو ترجمہ کیا ہے، تم گمراہ ہو جاؤ۔ اللہ کی قسم میں پچھلے سال ہم عشاء کی نماز پڑھ کے مسجد سے باہر نکلے، میں نے خود اپنے کانوں سے سنا
यहाँ एक महफिल हो रही थी, उसके अंदर वो पीर आया हुआ था और वो लाउड स्पीकर के अंदर कह रहा था कि अगर कोई कुरान उठाए और उसको पढ़े और उसका तर्जुमा पढ़े और वो ये सोचे कि वो इस तर्जुमे से हिदायत पा जाएगा तो वो कभी हिदायत नहीं पा सकता, बल्कि वो गुमराह होके मरेगा। ऐसा कोई जालिम शैतान था वो, अल्लाह तबारक वताला की इनके ऊपर मार पड़े कि वो लोगों को इस तरह गुमराह कर रहा था। अल्लाह की किताब कहती है जालिकल किताबु ला रैबा फी हुदल्लिल मुत्तकीन, के अल्लाह की किताब के अंदर जो है मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत है। अल्लाह ने इसको हिदायत बना के भेजा, अल्लाह ने इसको आसान किताब बना के भेजा, अल्लाह तबारक वताला ने इंसानियत की हिदायत के लिए इसको उतारा। अल्लाह ताला कुरान के अंदर सूरह रहमान में फरमाते हैं, अर रहमान बड़ी बाबरकत ज़ात है किसकी, अल्लाह की, अल्लामल कुरान, जिसने इंसान को कुरान का इल्म अता किया। हर इंसान को अल्लाह ने कुरान का इल्म अता किया है। कुरान कोई ऐसी किताब नहीं है कि जिसको समझने के लिए हमें 17, 18, 19 उलूम दरकार हो, जिसके लिए हमें बड़ा वक्त लगाना पड़े। ये बहुत एक आसान अल्लाह तबारक व ताला की दीवी किताब है कि हम अगर इसको पढ़ेंगे, लेकिन इसके लिए इखलास होना चाहिए। इखलास मोहब्बत अल्लाह तबारक व ताला से होगी तो ये किताब हमारे दिलों के अंदर, हमारे सीनों के अंदर उतर जाएगी। नहीं होगी तो कुछ भी हमारे लिए फ़ायदा नहीं होगा। कि अरबी पढ़ रहे हैं लोग, कितने कितने कुरान ख़त्म कर लेते हैं भाई, कितने साल के रोज़े रख रहे हो? हम कम से कम 20 साल के रोज़े रख रहे हैं। कितने कुरान पाक तुमने ख़त्म कर लिए? हमने कम से कम 20 कुरान पाक ख़त्म कर लिए। हम लोगों का दाता कौन है? नहीं मालूम। अल्लाह ताला ने इंसान को किस काम के लिए दुनिया के अंदर भेजा? नहीं मालूम। परेशानी और तकलीफ़ में कहाँ रुजू करना चाहिए? नहीं मालूम। बस हाँ, 20 दफ़ा हमने कुरान ख़त्म किए हैं, वो भी अरबी में पढ़ पढ़ के, तोते की तरह रट रट के हमने ख़त्म किए। ये नहीं मालूम क्या पढ़ा, अल्लाह ने हमसे किस चीज़ का कहा, किस चीज़ का ना करने से कहा है, कि कौन से अमाल अल्लाह को पसंद है, कौन से अमाल से अल्लाह तबारक व ताला का गज़ब भड़कता है, ये चीज़ें मालूम ही नहीं है। ना कभी मालूम करने की कोशिश की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कुरान जो है या तो तुम्हारे लिए हुज्जत है या तुम्हारे खिलाफ हुज्जत है, दो ही चीज़ें हैं। या तो तुम्हारे लिए दलील बन के आएगा अल्लाह की बारगाह में, या तो तुम्हारे खिलाफ अल्लाह की बारगाह में कुरान खड़ा हुआ होगा। फैसला इसी किताब से होगा, इससे हटके कोई बात नहीं होगी। फैसला इसी किताब से होगा। अब मुझे अगर अपनी आखिरत का खौफ है, मैं अल्लाह की आँख से बचना चाहता हूँ, अल्लाह के अज़ाब से बचना चाहता हूँ, तो मैं पहले तो कुरान तर्जुमे से पढ़ूँ कि हाँ मुझे करना क्या है, मुझे क्या चीज़ नहीं करनी। मुझे कुरान अपने खिलाफ हुज्जत नहीं बनाना कि कल को अल्लाह की बारगाह में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें कि इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान माज़ूरा, कि अल्लाह ताला मेरी कौम ने कुरान को छोड़ दिया था। मुझे कुरान को नहीं छोड़ना, मुझे इसको मजबूती से पकड़ना है और ये देखना है, शुरू से पढ़ना है, एक पेज रोजाना पढ़ूँ तर्जुमे के साथ, लेकिन ये देखूँ इसकी कोई आयत मेरे खिलाफ तो नहीं जा रही। ये कह रहा है अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करो, तो मैं अल्लाह के साथ किसी को शरीक तो नहीं कर रहा। ये कह रहा है गैर अल्लाह की नजरों न्याज ना खाओ, तो मैं गैर अल्लाह की नजरों न्याज तो नहीं खा रहा। ये कह रहा है तावीज़ ना लटकाओ, तो मैं तावीज़ तो नहीं लटका रहा। ये कह रहा है झूठे पे अल्लाह की लानत है, तो मैं कारोबार करते हुए, मैं बाहर अपनी नौकरी के अंदर, मैं अपने दोस्तों यारों में, स्कूलों में झूठ तो नहीं बोल रहा। ये कह रहा है किसी का माल नाप तरीके से ना खाओ, तो मैं दो नंबर तरीके से माल तो नहीं कमा रहा। हर चीज इसके अंदर लिखी हुई है, और अगर वो हमारे खिलाफ जा रही है तो हम फौरन अपनी इस्लाह करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया दो ही चीज़ें हैं, या तो कुरान तुम्हारे लिए हुज्जत है या तुम्हारे खिलाफ हुज्जत है। ये अब तुम इसको पढ़ना शुरू कर दो, अब तुम इसको रोज एक सफा उर्दू का पढ़ो, लेकिन पढ़ना शुरू करो, और एक किताब अपने पास रख लो कॉपी पेन, कि आज मैंने ये चीज़ सूरह बकरा का आयत नंबर 1 से लेके आयत नंबर 9 तक पढ़ी, अब इसमें मेरे अंदर क्या चीज़ है। इसमें लिखा अल्लाह ताला ने कि ऐसे लोग हैं जो अल्लाह पे ईमान तो लाने के दावेदार हैं, लेकिन वो मोमिन नहीं है। क्या काम करते हैं? वो झूठ बोलते हैं। अब मैं देखूँ कि मैं झूठ तो नहीं बोलता, दावा तो मैं भी ईमान का करता हूँ,
मैं झूठ तो नहीं बोलता, हाँ मैं झूठ बोलता हूँ तो मैं समझ लूँ कि मैं अल्लाह की किताब के इनकार की तरफ जा रहा हूँ। अल्लाह की कसम अगर ये बात हम अपने उस पॉइंट के अंदर लिख लेंगे कि मैं इस चीज के अंदर मुलव्विस हूँ, वो हमने लिख लिया, तो हम फिर कभी झूठ नहीं बोलेंगे। जैसी झूठ बोलने का इरादा करेंगे, हमारा एक बहन हमारे फौरन लाल बत्ती बुझा दे जला देगा कि देखो आप अल्लाह की कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। क्यों? हमने पढ़ा हुआ है, हमने उसको नोट डाउन किया हुआ है। बिगाड़ का असल सबब क्या है? कुरान से दूरी। लोग अपने घर में फजाइल अमाल तो पढ़ते हैं, फैजान सुन्नत तो पढ़ते हैं, तबलीगी निसाब तो पढ़ते हैं, इलियास कादरी को, तारिक जमील को, फला को तो सुनते हैं, लेकिन अल्लाह की किताब को नहीं सुनते। उसी वजह से आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम की कितनी खिलाफ वर्जी होती है। ये मुहर्रम की 9-10 तारीखें गुजरी हैं, क्या हुल्लड़बाजी की है इन लोगों ने। इन मोर हिंदुओं में कोई फर्क ही नहीं रहा, मजूसियों में कोई फर्क ही नहीं रहा। जैसा उधम मचाया मुहर्रम में इन्होंने रोडों के ऊपर, हुसैन रजी अल्लाह उन्हों की छवि बना के उनकी गर्दन जो है वो नेजे पे लटका के घूम रहे हैं, जालिम जमाने पे तमाशा लेके। वो पाक औरतों के ज़ैनब रजी अल्लाह उन्हों के ऐसों के रोडों पे नाम ले रहे हैं, इनको शर्म नहीं आती? खेल तमाशा बचाया हुआ इन्होंने। पहले मुहर्रम से शुरू होते हैं कि अभी जो करबला से निकल गए, अभी करबला में पहुंच गए, अभी शाम तक पहुंच रहे हैं, अभी जो है मेहंदी है अभी दे बीमार की, अभी फला जगह खाना हो रहा है। अब 9 मुहर्रम को जो है करबला पहुंचे, रात को शहीद हो गए, आलम की लाइटें बुझा के सबने लाइटें लाल कर दी, वालेकुम सलाम, और रोना शुरू हो गए, ड्रामेबाजी। क्यों? लोग कुरान से दूर हैं। अगर अल्लाह की कसम आज कुरान अपने दिलों के अंदर महफूज किया हुआ होता, कुरान की आयतें अपने सीने में महफूज की भी होती, कोई भी इस तरह की खुराफात नहीं करता अगर अल्लाह का डर होता। अल्लाह ताला ने यही बताया कि इस किताब से सबक हासिल करने वाले वही लोग हैं मुत्तकून, जो अल्लाह से डरते हैं। जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है उसके दिल में कुछ नहीं है। लोगों के दिलों से अल्लाह का खौफ उतारा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन पहुंचाया है वो ऐसे नहीं पहुंचाया कि मक्का की तरफ एक नज़र डाली तो पूरा का पूरा कुरैश मुसलमान हो गया, इस तरफ नजर डाली मदीना पूरा का पूरा मुसलमान हो गया। सब जदोजहद के अंदर रसूल अल्लाह ने दीन पहुंचाया है। नमाज पढ़ते हुए ऊंट की ओजड़ी उनके कंधे पे डाली गई, उनके गले के अंदर कपड़ा डाल के रस्सी डाल के जो है अबू जहल ने बल दिए, और ऐसे कि उनकी आंखें बाहर निकल आती। साहबा कराम को मट्टियों पे लिटाया गया है, उनकी दौलत, उनके बच्चे, उनके माल और आयाल सब रोक के उनको मदीने से रात की तारीखियों में निकलना पड़ा। किसी को अपनी जान देनी पड़ी, किसी को अपनी बादशाहत देनी पड़ी। दीन ऐसा ही नहीं फैला कि कोई जादू करिश्मे हो रहे थे कि अल्लाह ताला ने किताब उतार दी, बस जिसको मानना है माने वरना उसको जमीन गर्क कर देगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं तो लोगों के जोक कर जोक लोग ईमान ले आए, ऐसा नहीं हुआ। पहली वही के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, परेशान हो गए कि इतना बड़ा भार पड़ रहा है, इतना बड़ा इतना कवि हैकल फरिश्ता मेरे पास अल्लाह की वही लेके आया है, अल्लाह का पैगाम लेके आया है। तो चादर पकड़ी और अपनी बीवी को खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताया कि ऐसा ऐसा मामला हुआ। अल्लाह उन्होंने कहा अल्लाह ताला आपको कभी भी रुसवा नहीं करेगा, आपको कैसे करेगा, आप गरीबों की मदद करने वाले हैं, आप यतीम मस्किन की मदद करने वाले हैं। कहा कि नहीं, मुझे चादर में लपेट दो, चादर दे दो, मुझे बुखार चढ़ रहा है। अल्लाह ताला ने कहा या अय्युहल मुज़म्मिल, ए चादर में लपेटने वाले, चादर उतार के फेंको, अल्लाह का जिक्र करो, लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाओ। जब वो दावत का पैगाम लेके उठे तो उसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बिलाल रजी अल्लाह को, मुसब बिन उमैर को, खालिद बिन वलीद को, अली रजी अल्लाह को इतना मारा है, इतना मारा है, कुरैश वालों ने लहू लहाम कर दिया। सुमैया रजी अल्लाह को किस बेदर्दी के साथ शहीद किया है। इस्लाम कैसी फैल गया, आके देखिए, और इस्लाम फैल गया। आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सीरत बताओ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि ताइफ के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह दीन पहुँचाया। ताइफ में जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए वहाँ पे अमान मांगने के लिए, तो उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना कर दिया कि हम यहाँ आपको पना नहीं देंगे। जैद रजी अल्लाह ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं और कहा कि यहाँ से आप निकल जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मक्का तंग कर दिया था इस एक अल्लाह की दावत के लिए, और कोई बात नहीं थी।
पूरा मक्का उनको सादिकुल अमीन कहता था, अमानतदार कहता था, हर शख्स जानता था कि ये शख्स आज तक किसी गलत हरकत के अंदर मुलव्वित नहीं पाया गया। उनके किरदार की, उनकी सफात की जमानत तो वो लोग भी देते थे सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, लेकिन ईमान अकीदे पे वो लोग नहीं आते थे, ना उसको मानते थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात उनके कानों तक पहुंची है, ये बात उन्होंने वहां तक उनके कानों पे पहुंची, इस बुरी तरीके से बेदर्दी से उन लोगों के साथ मामला किए साहबा के साथ, मक्का उनके लिए तंग कर दिया। उसके बाद वो ताइफ गए और ताइफ में जाके उन्होंने मांगी इजाजत रहने के लिए, तो उनको इजाजत नहीं दी गई, उनको मना कर दिया कि नहीं आप यहाँ नहीं रह सकते, आप यहाँ से निकल जाएं। और उसके बाद आवारा लड़कों को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया कि इनको मारो। ये बहुत बड़े तौहीद के अलम बरदार बनते हैं, ये कहते हैं माशरे का बिगाड़ खत्म कर देंगे, ये आए माशरे का बिगाड़ खत्म करने वाले। मक्का के अंदर तो इन्होंने भाई को भाई से लड़वा दिया, बाप को बेटे से लड़वा दिया, अब यही काम ये ताइफ में करने के लिए आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारे गए, यहाँ तक कि उनका जूता लहू लहान कर दिया, जूते के अंदर जो है जिसम लहू लहान किया, पूरा लहू जो है वो जूते के अंदर आ गया खून, और जब जूता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतारा खून झाड़ रहे थे। उसके बाद जिब्राइल अमीन ने आके सलाम किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उन्होंने सलाम का जवाब दिया, उनके साथ एक और फरिश्ता था, उन्होंने कहा जो आपके साथ कुरैश ने किया है ताइफ में, जो आपके साथ हुआ है अल्लाह तबारक व तआला ने देख लिया, मेरे साथ इस फरिश्ते को भेजा है जिसकी पहाड़ के ऊपर ड्यूटी है, आप हुक्म दीजिए हम इन दोनों पहाड़ों को मिला देते हैं, इनकी बस्ती बिल्कुल खत्म हो जाएगी जिसने आपको पत्थर मारे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया दोनों फरिश्तों, जिब्राइल को भी और उस जिसकी पहाड़ पे ड्यूटी थी उसने भी रसूलुल्लाह को सलाम किया कि अस्सलाम वालेकुम, बिल्कुल आप हुक्म दीजिए मैं ऐसी काम के लिए रब का हो बरसाता हूँ, भेजा गया हूँ मैं इन दोनों पहाड़ों को मिला दूंगा। कहा नहीं, शायद इनकी नस्लों में से कोई ईमान नहीं है, इनको पता ही नहीं है कि ईमान और अकीदा क्या है। ये आज हमारे दिलों के अंदर जो ईमान अकीदा उतरा है ये हमारी कोई तहकीक नहीं है, जरा सी कोशिश है, उस जरा सी कोशिश को अल्लाह ताला ने इतना बुलंद कर दिया कि हमारे सीनों के अंदर पूरा कुरान उतार दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आप एक बालिश अल्लाह की तरफ बढ़े अल्लाह ताला 10 बालिश आपकी तरफ आएगा, आप एक कदम बढ़े अल्लाह ताला 10 कदम आपकी तरफ आएगा। पूरे माशरे के अंदर आज बिगाड़ क्यों बरपा हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की खिलाफ वर्जी, अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात की खिलाफ वर्जी। वलकद बाअथना फी कुल्ली उम्मतिन रसूलन अन इबदुल्लाह, अल्लाह ताला ने बस्ती में जो भी रसूल भेजा उसने एक अल्लाह की बंदगी की दावत दी कि लोगो अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, एक अल्लाह तुम्हारा दाता है, एक अल्लाह तुम्हारा दस्तगीर है, एक अल्लाह तुम्हारा मुश्किल कुशा है, एक अल्लाह तुम्हारा हाजिद रवा है। आज हिंदू को बुरा कहने वाले, हिंदू को लानत देने वाले, हिंदू से ज्यादा लानती है वो खड़ा करके पूछता है, ये लिटा के पूछता है, वो भजन गाता है, ये कव्वाली गाता है, वो भी पत्थर तोड़ के लाता है और उसको हाथ से गोंदता है और उसके बाद अपने बुत तराशता है, ये भी पत्थर लाता है, संगमरमर लगाता है, उसके बाद उस पर चादर चलाता है, उसके बाद उसको गुंबद बनाता है, उस पर झूठी कहानियां लागू करता है कि ये फला जो है ये परवास करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, ये बलाओं को दूर करते हैं, ये जो है औलाद देते हैं, नाउज़ु बिल्ला, इस तरह के झूठे जो है दास्तानें धरते हैं, उसके बाद लोगों का जमोए गफीर वहाँ आता है। जिस तरह हिंदू गणेश बनाता है, उसकी हाथी जैसी दुम बनाता है, उसके ऊपर हार डालता है, उस पर तरह तरह के मेकअप करता है, उसके बाद वहां रश लग जाता है, ये हनुमान है, ये फला बंदर को जो वो उसको भी रब बनाया हुआ है नाउज़ु बिल्लाह हाथी को, और वो रब बना बना के अपने हाथों से पुजवा रहा है, लोग उसकी बंदगी कर रहे हैं। इसी तरह ये अपने हाथ से गणेश और हनुमान, ये दाता दस्तगीर मुश्किल कुशा पुजवा रहे हैं अपने हाथों से बना के, ये भी बुत परस्त है, बुतों को बनाने वाले, वो आग की पूजा करने वाला सुबह उठ के आग की पूजा करता है, आग के आगे हाथ बांधता है, ये सुबह दुकान नहीं खोलता जब तक लोबान की धुनी दुकान में ना दी जाए, वो तीन कटोरी लेके आता है काले कपड़े पहन के, चाल अब लाल शहबाज कलंदर का फकीर, वो फौरन पीछे हो जाते हैं, 50 रुपए डालते हैं उसके अंदर, बाबा जाओ अंदर जाओ, वो जाके ऐसी धुनी देगा उसके अंदर, बोला बस अब मेरा बेड़ा पार हो। ये भी आग परस्त है, आग का पूजा करने वाला है, ये वो आपका पुजारी मुशरिक, तुम आपके पुजारी मोमिन, वो बुतों को पूजे वो काफिर, तुम बुतों को पूजो पूजो तुम मोमिन। अल्लाह ताला के दो मयार नहीं होते, लिल्लाही दीनुल खालिस, अल्लाह को दीन खालिस दरकार है,
دین خالص اللہ کو چاہیے. وہ گائے کا پجاری ہے, گائے کو پوچھتا ہے, یہ گائے کھانے کے بعد گائے کی سنگ کو پوچھتا ہے. پوری گائے کھاتے ہیں اور گائے کی سنگ اپنے گھر پہ لگاتے ہیں کہ یہ ہمیں بلا سے روکے گی. اگر وہ بلا سے روکتی ظالم ہو تو وہ چھری کیوں چلنے دیتی گائے کے اوپر؟ اگر اس میں اتنی طاقت ہوتی. وہ گھوڑے کو پوج رہے ہیں, یہ ان شیعہ سنی بھائی, یہ سنی ان کے بھائی, اس کی نال کو پوج رہے ہیں. وہ گھوڑے کو پوج رہے ہیں, آقا کو پانی پلا رہے ہیں, اور سارے لوگ اس رال, اس پلید گھوڑے کی جو ہے وہ منہ سے نکلی ہوئی, اس کا پانی پی رہے ہیں. ڈاکٹر پی رہے ہیں, بیوروکریٹ پی رہے ہیں, سبھی لے گھوڑے جلجنا, سبھی لے جلجنا میں کیا ہے, ایک بہت بڑا دودھ کا ٹب ہے, وہاں گھوڑے کو لاتے ہیں, اس کا منہ لگاتے ہیں, گھوڑا ادھر جیسے اس کا منہ جاتا ہے چھنکتا ہے, وہ ناک بھی لگ جاتی ہے اس کا, لاب بھی گندا جاتا ہے. اس کے بعد سب کو بھر بھر کے دیتے ہیں, لو یہ پیو زلجانہ کا پانی, یہ بڑا تبرک والا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے انما المشرکون نجس, یہ مشرک ناپاک ہے, پلید ہے, یہ پلید ہی تو پیے گا گھوڑے کا لیپ, مسلمان نہیں پیے گا. اس کو اللہ نے عقل دی ہے, دماغ دیا ہے, یہ ایسے کام یہی لوگ کریں گے جو مشرک ہیں, جو پلید ہیں, جن کو قرآن سے کوئی لین دین نہیں ہے, جو قرآن کی طرف جن کو آنا ہی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, تین قسم کے لوگوں کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا. ایک تو وہ لوگ ہیں جن کے آگے آپ اللہ کی آیتیں بیان کریں, وہ فوراً اللہ کی آیتوں کے آگے سرنڈر کر جاتے ہیں کہ واقعی میں اللہ رب العالمین کی طرف سے. ایک ایسے ہیں جن کے اللہ نے دلوں کے اوپر, جن کی آنکھوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی, وہ نہیں مانیں گے. لیکن آپ کو کیا کرنا ہے, ان کے آگے دعوت رکھنی ہے, ان کے آگے قرآن کی بات پیش کرنی ہے. اب وہ نہیں مان رہے, ان کو بولو دیکھو تم دوسری کیٹاگری کے اندر آ رہے ہو قرآن کی, آج تم میری بات نہیں مانو, چھوڑ دو اس کو. لیکن میں تمہیں جو بتا رہا ہوں کہ دیکھو انما حرم علیکم المیتۃ, یہ جو سبیل حسین لگائی ہوئی ہے, یہ جو حلیم آج جلیم جو گھوٹا ہے تم نے دالے ڈال کے رات بھر گھوٹے لگائے ہیں, قوالیاں گائے, چرس پی اور صبح انتظار کر رہے ہو اب پک کے تیار ہوگا, اس کے نیاز دیں گے اس کے اوپر. یہ جلیم جو ہے, یہ بریانی جو ہے جو حسین کے نام کی ہے, یہ دیکھو قرآن میں اللہ تعالیٰ چار جگہ فرماتا ہے انما حرم, حرام کیا تمہارے اوپر بہتا ہوا خون, والدم ولحم الخنزیر, اور سور کا گوشت, وما اہل بھی لغیر اللہ, اور وہ کھانا جس میں اللہ کے سوا کسی اور کا نام لے دیا جائے, دیکھ پکائی جائے اور نام لے دیا جائے نظر اللہ نیاز حسین, حرام ہے وہ. اللہ کی کتاب کہتی ہے حرام ہے وہ, سبیل حسین حرام ہے وہ. جانور لایا جائے, گیارہویں والے کے نام پہ کاٹا جائے, قرآن کہتا ہے لعن اللہ من ذبیح لغیر اللہ, اللہ کی لعنت اس کے جو غیر اللہ کے نام پہ ذبیحہ کرے, حرام ہے وہ. اس کو یہ دکھائیے کہ دیکھو تم نے جو عمل کیا ہے, تم قرآن کی دوسری کیٹیگری میں آ رہے ہو, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دلوں پہ پڑھتے ہیں, تم یہ بات نہیں مان رہے ہو, تم یہ آیتوں کے بعد بھی عمل کر رہے ہو, تو تم کون ہو؟ یقادعون اللہ والذین آمنوا وما یقدعون الا انفسہم. بتا دیا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. جھوٹے ہیں یہ, فرضی کہانیاں لے کے گھومتے ہیں کہ 72 لوگ نکلے, یہ ہو گیا وہ. 10 دن تک وہ کہانی ختم نہیں ہوتی جو 10 منٹ کی تھی, جو 10 منٹ کی بات تھی. اسلام تو بھرا ہوا ہی عادتوں سے ہے, سال میں 365 دن ہے, کتنے لاکھ صحابہ آئے ہیں, اگر عادتوں کے دن منانے بیٹھ جاؤ تو ایک دن بھی باقی نہ بچے. روز روتے رو کو قاصہ بن حارثہ رضی اللہ عنہ کی والدہ آئی, ایک بیٹا تھا, ایک بیٹا لخت جگر, اور کہا کہ رسول اللہ میرا ایک بیٹا تھا اور آپ جانتے ہیں مجھے کتنا عزیز بھی تھا, کتنی محبت تھی میری اس سے, اور میں نے آپ کو حوالے کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے میرا بیٹا کہاں ہے, اگر وہ قرار پانے والی جگہ کے اوپر ہے, اللہ کی بخشش والی جنتوں میں ہے, تو میں یہاں سے چلی جاؤں گی صبر کر کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ ایسی ویسی جگہ ہوا, اللہ کے عذاب کی جگہ ہوا, تو میں دیکھے کیسے جاؤں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سن, تو اللہ کے پاس بہت جنتیں ہیں اور تیرا بیٹا جس نے اللہ کی راہ میں جان دی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی اعلیٰ جنتوں کے اندر زندہ ہے, رچ کھا رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اس کی ماں صبر کرتی ہوئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے چلی گئی. اس نے ماتم نہیں کیے, اس نے نوحے نہیں گائے,
बुखारी की हदीस है कि लानत है उसके ऊपर जो गिरेबान चाक करे, नुहे पड़े और मातम करे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 10 मुहर्रम को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशूरा का रोजा रखते थे और कहा अगले साल जिंदा रहा तो 9 का भी रखूंगा। ये हलीम नहीं खाते थे, दलीम ये शरबत नहीं पीते थे, नाऊज़ु बिल्लाह, ये हराम काम है। ये अगर अली रजी अल्लाह को मुश्किल कुशा बना के पूजने वालों, अगर वो मुश्किल कुशा होते तो 21वें रमजान को कूफा की मस्जिद के बाहर शहीद कैसे होते? मुश्किल कुशा तो वो है अल हय्युल कय्यूम, जो हमेशा कायम और हमेशा दायम रहने वाला, ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, जिसको ना ऊंघ आती है, जिसको ना नींद आती है, ना वो हमेशा जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। अली रजी अल्लाह तो अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम का खंजर अपने आप पर नहीं रोक सके, जो जहर में डुबो के लाया था उनको मार दिया, शहीद कर दिया उसने। करबला के अंदर अगर वो आके इस तरह मुर्दों को जिंदा करते तो आके अपने आलो औलाद को बचा लेते। झूठी फर्जी कहानियां हैं, लोग बड़े उससे नियाजे करते हैं कि नहीं ये नहीं, ये दिन ऐसे नहीं जाना चाहिए, कर्ज लेके नियाज कर दो, कर्ज लेके नियाज लौटा दो। अगर ये नाराज हो गए तो पूरा साल हमारा बर्बाद हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि ए इंसानों, कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, बचाओ अपने आप को और अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से, वकूदुहन नास वल हिजारा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर बनेंगे। हमें अल्लाह ताला ने जमीन पे किस लिए भेजा? वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अपनी बंदगी के लिए। कहा या अय्युहन नास बुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलकुकुम, बंदगी इख्तियार करो उस रब की जिसने तुम्हें पैदा किया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है याहबुल मैया शाउ इनास व याहबुल मैया शाउ ज़ुकूर और युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा, अल्लाह जिसे चाहे लड़का दे, अल्लाह जिसे चाहे लड़की दे, अल्लाह जिसे चाहे दोनों मिला जुला के दे, अल्लाह जिसे चाहे बे औलाद रखे, बांझ रखे, उसे कोई औलाद नहीं दे सकता। आपको दुनिया में लाने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, मादा रहम के अंदर आपकी परवरिश करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, आपकी इस दुनिया में आंखें खोलने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, आपकी सांसें बहाल करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, आपको चलाने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक जो आता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। तो ये सर किसी कब्र, किसी दुलदुल, किसी आस्थाने के आगे झुकना नहीं चाहिए, ये सर किसके आगे झुकना चाहिए? रहमान के आगे। अल्लाह ताला हामिम सजदा में कहता है ला तसजुदु लिश्शमसि वल कमरी, ना सूरज को सजदा करो, ना चांद को सजदा करो, वसजुदु लिल्लाहिल्लज़ी, सजदा उसको करो जिसने पूरी कायनात बनाई, जिसने पूरी कायनात की तख्लीक की, और वो कौन है? रहमान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसी के नाम की नजरो नियाज है, उसी की पनाह है, उसी की हम पनाह मांगते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये ताबीज़, ये गंडे, ये डोरियां, ये शिर्क है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन ताअल्लक़ तमीमतन फ़क़द अशरक, जिसने ताबीज़ लटकाया उसने शिर्क किया। मन ताअल्लक़ शय्यन मुक्किल अलैह, जो ज्योतिष लटकाएगा अल्लाह ताला उसको उसके हवाले कर देगा। ये डोरियां मुसलमानों के गलों में नहीं होनी चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 10 सहाबा आए, 9 से मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत की, एक से नहीं की। सहाबा ने कहा आपने इससे बैत क्यों नहीं की? कहा कि इस वजह से इसने अपने गले के अंदर ताबीज़ लटकाया हुआ है, उसने ताबीज़ फेंक दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे बैत की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों से उतार दिए नजर पे बत के ताबीज़, फेंक दो इनको। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स उनके पास आया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या पहना हुआ है? उसके हाथ में पीतल का कड़ा था। बोला मैं पीतल का कड़ा पहना हूँ। क्यों पहना हुआ है? इस वजह से कि मुझे बीमारी से महफूज रखता है, पनाह देगा। कहा इसको उतार दे, अगर ये पहने पहने तू इस दुनिया से चला गया कभी फला नहीं पा सकेगा, कभी फला नहीं पाएगा। आज इनके हाथ कड़ों से, छल्लों से, उंगलियां अंगूठियों से, हकीक से पत्थर भरे हुए हैं। इनके गलों के अंदर ताबीज, इनकी नाक में ताबीज, इनके पैर में ताबीज, ये कौन से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा है? ये तो नाफरमानी है, ये तो दीन से बगावत है। पूरा माशरा, एक घोड़ा, उसके ऊपर कितनी चीजें लादी भी हैं, सबके सब उसके आगे सजदा कर रहे हैं। चरस पीने वाले जो सुल्फियां पी पी के सुल्फियां तोड़ देते, जिनके किस्से हैं वो विलायत अली शाह, वहां जाके सारे जाके सजदा करते हैं। शर्म नहीं आती है? अगर इन पे मेकअप ना हो, इनको इस तरह लेपा पोती ना हो, वो इनको पूजने ना आए।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوسسل قبر و یبنا علیہ، اس کو زمین پر کے برابر کر دو تاکہ سب کو ایک دن سمجھ میں آئے کہ دیکھو اس گھڑے کے اندر آنا ہے. آپ قبرستان جاتے ہیں، کوئی قبر کا سلیب گرا ہوا ہوتا ہے، اس کے اندر سے آپ کو ایک چھوٹا سا کفن کا ٹکڑا نظر آتا ہے، باقی قبر خالی. کس طرح آپ کے جسم پہ جو ہے لرزہ طاری ہو جاتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. دیکھو ادھر ہمیں بھی آنا، یہی حال ہمارا ہونا ہے. اس کو دیکھ کے انسان کو جو ہے بے رغبتی حاصل ہوتی ہے. آج اللہ کا خوف دلوں سے لے لیا، کہا وہ کیا کرے گا، تمہارے یہ ملنگ، تمہارے پیر، تمہارے یہ حسین رضی اللہ عنہ، یہ علی، یہ تمہارے یہ سب تمہیں چھڑوائیں گے. اللہ تعالیٰ کہتا آؤ تمہیں ہم قرآن میں ایک بات بتاتے ہیں، ہم ان عیسائیوں کو جمع کریں گے اور ان سے پوچھیں گے تم کیوں عیسیٰ علیہ السلام کو پکارتے تھے، تم کیوں مریم کو پکارتے تھے، دین خداؤں کو بنا کے تم پکارتے تھے. وہ کھڑے ہوں گے سامنے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا صبر کرو. کس کو آواز دے گا؟ عیسیٰ ابن مریم کو. عیسیٰ ابن مریم بغیر رتبے کے دنیا کے اندر آئے، اللہ کا کلمہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں کو بولا کہ بس تمہارے یہاں لڑکا ہوگا، اس نے کہا میرے یہاں لڑکا کیسے ہوگا، بولا بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، فرشتے نے کہا. اور اس کے بعد وہ حمل ٹھہرا، اور اس کے بعد وہ اس دنیا کے اندر آئے اور اپنی ماں کی گود کے اندر وہ بولے انی عبداللہ واتانی الکتاب وجعلنی نبیا. ان کی ماں نے بولا کیا جواب دوں گی، کہا جس نے بھیجا ہے اس نے معجزہ بھی عطا کیا ہے، تو اس کی طرف اشارہ کر دیو، وہ خود بتا دے گا. آج تک دنیا میں ایسا نہیں ہوا، کوئی مشین کسی کو بولنا نہیں سکھا سکتی بچپنے میں بچے کو. ماں کی گود کے اندر وہ انہوں نے اپنی صداقت کی گواہی دی، قال انی عبداللہ فآتانی الکتاب وجعلنی نبیا. کہا کہ یہ ماں کی گود کے اندر بولے گا، یہ مردوں کو زندہ کرے گا اللہ کے حکم سے، پرندوں میں جان پھونکے گا. اللہ تعالیٰ نے بتایا اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم اس کو اٹھا لیں گے. بل رفع اللہ علیہ وما قتلوا وما صلبوا، نہ ان کو کوئی قتل کرے گا، نہ ان کو صلیب دی جائے گی، ان کو اللہ تعالیٰ اٹھے. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ بتاتا ہے کہ اللہ پھر آواز دے کہ عیسیٰ ادھر آؤ، تم نے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو پوجو. حدیث کے اندر آتا ہے ان کے جو جہاں سے پسینہ آتا ہے وہاں سے خون نکل آئے گا خوف کے مارے، کہ اللہ تعالیٰ اس چیز کے بارے میں جو میں نے نہیں کیا، پیش ہونا ہے، رحمان نے یہ بات کہی ہے. پیش ہوتے ہیں اللہ کے پاس، سورہ مائدہ اللہ کے پاس کھڑے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ میں تب تک ان کے درمیان موجود تھا، میرے مالک، میرے خالق، میرے پروردگار، میں نے ان کو کہا اللہ ربی و ربکم، اللہ تمہارا میرا رب ہے، ھذا صراط المستقیم، اس کی پکار، اس کی راہ سیدھا راستہ ہے، ثم توفنی، جب تو نے مجھے اٹھا لیا، انت رقیبا، میرے مالک تو ان کا گواہ تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ میں وہ بات کیسے کہتا جو مجھے شایا ہی نہیں، جو مجھے گوارا ہی نہیں، کہ میں اس عظیم رب کے لیے شرک بناؤں، اپنے آپ کو اس کے ساتھ شریک کروں، میں یہ کیسے بات کر سکتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس صداقت کی گواہی دیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی بلائے گا، اللہ مجھے بھی بلائے گا، آپ کو بھی بلائے گا، سب کو بلائے گا، ہر کسی کو لا کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا کیا جائے گا، اس سے حساب لیا جائے گا. اس عورت کو بھی رسول اللہ نے دیکھا جس نے اس کو بلی کو باندھا ہوا تھا اور بغیر پیاس کے مر گئی، وہ پیاسی مر گئی، اس کو بھی عذاب دیتے ہوئے دیکھا. بیٹے کو بھی جواب دینا پڑے گا باپ سے کی بھی بدتمیزی کا، باپ کو بھی جواب دینا پڑے گا، اس ساس کو بھی جواب دینا پڑے گا جس نے ظلم کیا ہے، اس عورت کو بھی جواب دینا پڑے گا جس نے اپنے شوہر کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس شوہر کو بھی جواب دینا پڑے گا جس نے اپنی بیوی کے ساتھ زیادتی کی ہے. ہر کسی کو اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا پڑے گا. یہ دفتر تمہارے کھل جائیں گے، اقرا الکتاب، یہ تمہیں کتابیں پکڑائی جائیں گی، لو اپنی کتاب پڑھو اور اپنا خود آج حساب کر لو. اللہ کی قسم یہ باتیں ہمارے ذہن میں اتر جائیں تو ہم پھر غافل نہ ہوں، پھر ہم اگر مگر کے چکر میں نہ پڑیں، پھر ہم کوت کریت نہ کریں، پھر آنکھوں کے اندر ان سجدوں میں آنسو ہو، ان قرآن کی تلاوت کے اندر سجدوں کے اندر آنسو ہو. القرآن حجت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیک، کہ قرآن یا تو تمہارے لیے حجت ہے یا تمہارے خلاف حجت ہے. پڑھیں، پڑھنا شروع کر دیں شروع سے لے کے آخر تک. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ شک سے پاک کتاب مجھے کیا کہتی ہے، کہیں اس کی ایک آیت بھی تو میرے خلاف تو نہیں ہے، میرے عقائد کے خلاف تو نہیں جا رہی، آ رہی ہے تو فوراً وہی اسٹاپ کر دیں، وہیں رک جائیں، اصلاح کرنے کے بعد اگلی آیت کے اوپر جائیں. یہ ہوتا ہے قرآن کے تدبر. 20 سال سے پڑھ رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، کس کو پڑھا رہے ہیں، کچھ نہیں پتا، طوطے کی طرح رٹ رہے ہیں.
या तो तुम्हारे लिए हुज्जत है या तुम्हारे खिलाफ हुज्जत है। अल्लाह की बारगाह में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह देंगे इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान माजूरा। आसान कसौटी है, अर्रहमान बड़ी बाबरकत ज़ात है, किसकी? अल्लाह की। अल्लामल कुरान, इसने इंसान को कुरान का इल्म अता किया। मुझे भी कुरान का इल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है, आप सबको भी दिया है, सबको दिया है अल्लाह तबारक व तआला ने। और कैसा इल्म अल्लाह तबारक व तआला का, जो मेहनत करता है, देखें वो कुरान सीखता है। एक नाबीना बच्चा जिसने स्कूल की शक्ल नहीं देखी, एबीसी नहीं जानता, आप उसको मदारिस के अंदर उनको सिफारत वो कुरान पाक जब हिफ्ज़ करते हैं, उनकी तिलावत सुनी, आंखों से आंसू आ जाएंगे। इस तरह वो कुरान पढ़ते हैं, जेर जबर की गलती भी नहीं होती। इस तरह वो अल्लाह की किताब सीख जाते हैं, अल्लाह की उनको दिलों के अंदर मालिक महफूज कर देता है। ये बातें कब होंगी? जब कुरान से मोहब्बत होगी, जब अल्लाह ताला के जो अजाब है उससे खौफ महसूस होगा कि वाकई में एक दिन अल्लाह के आगे पेश होना है, अल्लाह की कसम हर चीज का जवाब देना है। इन्नल मुबज्जिरीन कानू इख्वाति शैतान, ये पैसे खर्च करना, ये लुटाना माल, ये खाना अपने बैंक्वेट के अंदर, शादियां करना, फिर उसके बाद 17-17 डिशें बनाना, और उसके बाद सुबह कूड़े खाने में ले जाके खाना बर्बाद करना, इन सबका हिसाब देना पड़ेगा। हर चीज का, एक एक चीज का हिसाब अल्लाह तबारक व तआला लेगा। और मरना है एक दिन, इस दिन इस सांस को इस फलक के अंदर अटकना है, और फिर दम मारोगे उस सांस के लिए कि अगली सांस आ जाए। अल्लाह की कसम, पूरी दुनिया के भी डॉक्टर मिल जाएंगे, वो अगली सांस तुम्हें नहीं दे सकते। दुनिया की मशीनें भी लग जाएंगी, तुम्हें वो अगली सांस नहीं दे सकती। वो धड़कन अगर रुक जाए, उसके बाद अल्लाह का हुक्म नहीं है अगली धड़कन का, पूरे जमाने के डॉक्टर मिलकर तुम्हारी अगली धड़कन नहीं ला सकते। वो खून का हुक्म होगा, बस रुक जाएगा खून, आगे नहीं जा सकेगा। अल्लाह का हुक्म नहीं है, उधर ही जम जाएगा। और आंखें अगर खुली हैं अल्लाह का हुक्म है, तो खुली की खुली रह जाएंगी, मुंह भी खुला रह जाएगा, पट्टी बांध के तुम्हारा मुंह कसा जाएगा, इन आंखों को दो उंगलियों से बंद किया जाएगा। हसरत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अपनी रूह को निकलता हुआ इंसान देखता है कि काश मैं इस टाइम के लिए कुछ काम कर लेता। अल्लाह की कसम, ये आंख, ये बातें दिलों के अंदर जो आंखें, इनको खोलने के लिए काफी हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मैं देख के आया हूँ, अल्लाह की कसम तुम देखो तो तुम हंसो कम रो ज्यादा। कौन मेरा रिक्स छीन सकता है? किसी माई के लाल के अंदर भी हिम्मत नहीं है, जितना रब ने मेरे मुकद्दर में लिखा है, कोई मुझसे छीन के ले जाए, कोई मेरे बच्चों का नसीब छीन के ले जाए, कोई मुझे मौत दे दे, कोई मुझे गोली मार दे, किसी के अंदर इतना दम, किसी के अंदर की हिम्मत नहीं है। जिस दिन अल्लाह का हुक्म होगा, मैं सोते सोते मर जाऊंगा, खत्म हो जाऊंगा, मेरा दिल काम करना छोड़ देगा। रब का हुक्म नहीं होगा, मैं नहीं सुबह देख सकता। तो बस वल्लाहु यदू इला दार सलाम, अल्लाह की तरफ आ जाओ, सलामती की तरफ अल्लाह बुलाता है, आओ मेरी तरफ। मालिक तो रब है, वो अपनी पहले आसमान से बिल्कुल आखिरी आसमान की तरफ आ जाता है, सातवें आसमान, और अपने हाथ फैलाता है, मेरे बंदो मांगो मुझसे, मैं माफ कर दूंगा, अभी मांग लो माफ कर दूंगा। उस दिन अल्लाह की कसम, अल्लाह तबारक व तआला माफ नहीं करेगा, नहीं करेगा माफ। आज शिर्क और कुफर से तोबा कर लो, ज्यादतियों से तोबा कर लो, इन सब चीजों से। कोई कफन में जेब नहीं होती, ये माल सोना कब्र में कोई नहीं रखता, ये सब यही जो है फितने का बास बनता है। इंसान जाता है और अल्लाह तबारक व तआला के अपना जवाब दे, और अगर ईमान अकीदा सही नहीं हुआ तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है। अल्लाह ताला से सबसे पहले मैं अपने लिए दुआ करता हूँ कि मैंने बयान किया, अल्लाह ताला मुझे उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जितने लोग बीमार हैं, बेरोजगार हैं, अल्लाह ताला उनको अच्छा रोजगार दे, अल्लाह पाक उनको सेहत कामला अता फरमाए। परवरदिगार आलम जो लोग बीमार हैं अस्पताल में, अल्लाह ताला उनको सेहत कामला अता फरमाए। शकील भाई अस्पताल के अंदर एडमिट हैं, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला उनको सेहत कामला अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें हिदायत के ऊपर जिंदा रख, हमें ईमान के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला मौत दे, मालिक फितनों से हमें बचाए। इंशाअल्लाह इतवार का मरकजी प्रोग्राम इसी मस्जिद के अंदर होगा, साथियों से गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें।